बेस को ज़्यादा बढ़ाएंगे तो उस बेस को बढ़ाने के लिए हमें दोस्तों इस तरह के कंडेंसर की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों हम इसमें बेस को ज़्यादा बढ़ाएंगे, इसीलिए दोस्तों जैसे कि हमारे ये सारे कनेक्शन आप देख सकते हो दोस्तों, हमारे सारे कनेक्शन यहाँ पर कंप्लीट हैं दोस्तों। तो हमें दोस्तों सिर्फ एक ट्रांसफार्मर की ज़रूरत पड़ेगी और किसी चीज़ की नहीं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, हमारे पास ये वाला ट्रांसफार्मर है। तो अब हम इस ट्रांसफार्मर को इधर रखेंगे दोस्तों। पहले हम दोस्तों इन तीनों वायर को इससे अटैच कर देते हैं। इसे दोस्तों हमने इससे अटैच कर दिया दोस्तों। अब दोस्तों हम इसमें 3 वायर को ऐड करेंगे दोस्तों। जैसे कि हमारे यहाँ पर सारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब दोस्तों हम इसमें दोस्तों वायर लगाएंगे दोस्तों। इसमें जो हमारा ग्रीन वाला वायर लगेगा वो दोस्तों बीच में लगेगा दोस्तों, और जो हमारा रेड वाला लगेगा दोस्तों इधर लगेगा दोस्तों, और जो हमारा ब्लैक वाला लगेगा दोस्तों इधर लगेगा दोस्तों। सेम जैसे ही हमारे इसमें होंगे वैसे ही सेम इसमें करना है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों पहले हम प्लेट में यहाँ पर लगा लेते हैं। तो प्लेट में हमारा दोस्तों प्लस कौन सा है तो हम आपको बता दें। हमारे इसमें दोस्तों प्लस ये वाला है दोस्तों, ग्राउंड ये वाला है दोस्तों, और माइनस दोस्तों ये वाला है हमारा दोस्तों। हमको दोस्तों सेम ऐसे ही कनेक्शन कर लेने हैं। जैसे आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर ये प्लस है, ये दोस्तों प्लस है, ये दोस्तों माइनस है, ये बीच वाला हमारा ग्राउंड है। तो ठीक है दोस्तों, वैसे ही हमें सेम कनेक्शन यहाँ पर कर लेने हैं। और करने के बाद दोस्तों हमें इसको यहाँ पे तीनों को ऐड कर देना है। माइनस दोस्तों हमारा ये वाला है, और दोस्तों ग्राउंड हमारा ये वाला है, और दोस्तों प्लस हमारा दोस्तों ये वाला है। ये दोस्तों हमारे सारे कनेक्शन कंप्लीट हो दोस्तों, प्लस माइनस ग्राउंड। दोस्तों एक बार हमें चेक भी कर लेना है इस तरह से, जैसे दोस्तों प्लस माइनस ग्राउंड, दोस्तों हमारा माइनस ग्राउंड, माइनस हमारा माइनस पे है, प्लस प्लस पे है, ग्राउंड ग्राउंड पे है। ये सारे कनेक्शन हमारे दोस्तों कंप्लीट हो गए। अब दोस्तों हम इसे टेस्ट चेक करेंगे। अब दोस्तों हम आपको इसका साउंड, जो भी इसका सॉन्ग वगैरह है वो हमें आपको इसको चेक करके दिखाएंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों हमने सॉन्ग को प्ले कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर हम चेक करते हैं। तो हम बेस वाला सॉन्ग लाएंगे दोस्तों, इसमें बेस होती है। उसके बाद आप स्पीकर को कौन देखना दोस्तों, यह है दोस्तों हमारा स्पीकर, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं। आप स्पीकर भी देख लेंगे। हम दोस्तों स्पीकर आवाज़ बढ़ाएंगे। हम दोस्तों डायरेक्ट लाएंगे दोस्तों, लोड मांग गया है ये। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना दोस्तों। और मैं इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ दोस्तों। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो थोड़ा सब्सक्राइब लाइक वगैरह कर दिया करो दोस्तों, जिससे कि मैं आपको और अच्छे एम्पलीफायर लेके आ सकूँ। वो दोस्तों ये भी एम्पलीफायर जो प्लेट वगैरह है ये भी दोस्तों मिली 12.5। अब मैं आपको इसका रेट बता दूँ तो दोस्तों ये मेरे को 1250 रुपये की मिली थी दोस्तों। ये 1250 के साथ ये दोनों ही मुझे मिली थी। और दोस्तों 30 रुपये के कैपेसिटर दिए थे दोस्तों। और दोस्तों ये 75 रुपये का दोस्तों ये कार्ड है दोस्तों। और ये दोस्तों मेरा 950 रुपये का ये दोस्तों प्योर कॉपर में ट्रांसफार्मर है दोस्तों। इसीलिए दोस्तों मैं कह रहा हूँ कोई इन चीज़ों को बनाने में भी दोस्तों पैसा लगता है।